आदाब नाज़रीन, मैं हूं आपके साथ शबनम हसन। आज हम आपकी सेहत से जुड़ी सबसे बड़ी परेशानी के ऊपर बात करने जा रहे हैं। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में रहेंगे हिंदुस्तान के सबसे कामयाब हकीमों में से एक हकीम, मसीहुल मुल्क अजमल खां अवार्ड से सरफराज, अतिया हब्स के प्रमोटर, रिसर्चर और फाउंडर। इसके साथ साथ हिंदुस्तान के सबसे मसरूफ हकीमों में से एक हकीम, हकीम सुलेमान खान साहब। तो सबसे पहले उनका तहे दिल से खैर मकदम करते हैं। हकीम साहब, खैर मकदम है आपका। बहुत शुक्रिया। हकीम साहब, कहने को जुकाम हो गया, आपको छींकें आ रही हैं, खांसी हो गई, आप कोई एक दवा लेंगे, छोटी सी गोली होती है, उसको लिया, आप फौरी तौर पर ठीक हो गए। लेकिन उसको लेने के बाद जो आपके दिमाग पर असर करती है वो गोली, जुकाम तो पानी तो रुक जाता है लेकिन अंदर दिमाग ठस जाता है, नाक बंद हो जाती है, गला एकदम खराब हो जाता है और बाद में असर अगर लंबे वक्त तक ऐसे ही रहा तो आपकी आंखों पर पड़ता है इसका असर, आपके जबड़े पर पड़ता है, दांत खराब हो जाते हैं, बाल खराब हो जाते हैं जो कि सबसे कीमती हैं। हाँ देखिए, ये जो सब आपने कहा वाकई ये दुरुस्त है कि नज़ला अपना असर किसी के कानों पर कम सुनने लगता है जी, किसी की आँखों पर, और ख़वातीन के तो बालों पर अगर गिरे तो बहुत नुकसान होता है जी। और आप जैसी खातून जिनके इतने दराज बाल हैं, किसी के दांतों पर और किसी की आँखों पर ये असर करता ही है, कहीं ना कहीं अपनी निशानी छोड़ कर जाता है। अच्छा देखिए, नज़ला सिर्फ उन लोगों को होता है जो अंदर से कमज़ोर होते हैं। अंदर से कमज़ोर मतलब इम्यूनिटी उनमें कम है, यानी बीमारी से लड़ने की शक्ति, आसान ज़बान में कहेंगे हम लोग इसे क़ुव्वत मुदाफ़ियत कहते हैं, यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता। अच्छा देखिए, आपने देखा कि जब ये सर्दी का मौसम आया, फ़िलहाल सर्दी का मौसम है, तो कुछ परसेंट लोगों को नज़ला, बुखार, खांसी, बलगम, छींकें होंगी, लेकिन पूरे शहर को नहीं हुआ। हालांकि पूरे शहर में वही सर्दी है जी। तो ये उन लोगों को टारगेट करता है जिनमें रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी क़ुव्वत मुदाफ़ियत यानी इम्यूनिटी कम है। तो वही लोग बीमारियों की खुराक हैं जिनके अंदर ये ताकत, जिसे क़ुव्वत मुदाफ़ियत या इम्यूनिटी कहते हैं, वो लोग ख़बरदार हो जाएं जिनमें ये मादा है कि वो बहुत जल्दी बीमार पड़ जाते हैं। वही खुराक है हर बीमारी की, और धीरे धीरे ये नज़ला होकर हमारे फेफड़े का कैंसर भी करता है, दमा भी करता है, तनफ़ुस करता है। और ये जो हम एक एंटी एलर्जी गोली लेकर खा लेते हैं, ये फ़ायदा तो बहुत करती है, बहुत फ़ायदा करती है। एकदम सारा पानी जो नज़ले का गिर रहा है, नाक बह रही है, वहीं के वहीं जाम कर देती है, और वो भी 1 घंटे के अंदर। बहुत अच्छी दवा है, लेकिन ये जहाँ से बह रहा है वहीं पर जाम कर दिया। अगर दिमाग से बह रहा है दिमाग में, नाक से बह रहा है तो नाक में। इसके 3-4 स्रोत होते हैं, कान में, दाढ़ में, नाक में, आँख में और दिमाग में। अगर वो वहाँ नज़ला रुक गया तो आपके दर्द शुरू हो जाता है, किसी के दाढ़ में, किसी की एक आँख में, किसी की एक दाढ़ में, किसी के आधा सर में। तो उसे निकाले बगैर फिर आप ठीक नहीं हो सकते। बहुत से डॉक्टर इस बात को नहीं जानते कि ये एक बहुत बड़ा मर्ज़ है जो इंसान के अंदर इंसानी ताकत पूरी तरह ना होना। तो अगर जानते भी हैं तो उन्हें ये नहीं पता कि इसमें क्या दवा देनी है कि इसकी इम्यूनिटी बढ़ जाए, क्योंकि सब जानते हैं कि सिर्फ यूनानी में क़ुव्वत मुदाफ़ियत यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता का इलाज है, बाकी किसी पैथी में इसका इलाज नहीं है। यूनानी में इलाज करके आप हमेशा सेहतमंद ज़िंदगी गुजार सकते हैं। जी हकीम साहब, इसकी दवा पर आपसे मैं तफसील से बात करूंगी, क्योंकि हमारे नाज़रीन वो एक छोटी सी गोली का इसका परमानेंट सॉल्यूशन इसको नहीं देखते हैं, क्योंकि फौरी तौर पे वो आपको ठीक तो कर देती है लेकिन अपना असर कहाँ तक छोड़ के जाती है ये हकीम साहब ने आपको तफसील से बताया। रिंकी है हमारे साथ फिलहाल दिल्ली से। आदाब रिंकी। हेलो मैम। जी फरमाए रिंकी। मेरे सबल से एक सवाल है मैम, मुझे कोल्ड की प्रॉब्लम है और कोल्ड होने की वजह से मैं एलोपैथिक दवाई यूज करती हूँ। तो ये जो कोल्ड है ये मुझे अक्सर होता है, तो लेकिन प्रॉब्लम ये है कि मुझे ना एलोपैथिक मेडिसिन खाने से हमेशा साइड इफेक्ट हो जाते हैं या एलर्जी हो जाती है, जिससे बहुत दिक्कत होती है मुझे, और कोल्ड भी नहीं ठीक होता है, अक्सर होता रहता है। तो कुछ ऐसा आप इलाज बताएं जिससे परमानेंट मुझे इससे छुटकारा मिले। ठीक है,
हकीम साहब, कोल्ड का जिक्र का, ये बीमारी भी ऐसी, अगर ये एक बार हो जाए तो इसका असर बहुत दूर दूर तक जाता है आपके जिस्म पर। अच्छा देखिए, ये बीमारी भी एक ऐसी बीमारी है जो हमारे जिस्म में छुपी हुई कमज़ोरी, और जिसे हम आसान ज़बान में कहते हैं क़ुव्वत मुदाफ़ियत, यानी बीमारी से लड़ने की शक्ति जी। हिंदी में कहते हैं रोग प्रतिरोधक क्षमता, इंग्लिश में इम्यूनिटी इसको कहते हैं। तो वही लोग इससे मुतासिर होते हैं कोल्ड से, उन्हीं को बार बार कोल्ड होता है, छींकें आती हैं, एलर्जी होती है और खांसी होती है, बलगम होता है। इसे हमारी ज़बान में बलगमी मिजाज भी कहते हैं। लेकिन हमारे जिस्म में एक फ़ौज है बहुत बड़ी जो हमारी हिफाजत करती है। जैसे किसी मुल्क की फ़ौज किसी बॉर्डर की हिफाजत करती है, ऐसे ही हमारे जिस्म में क़ुव्वत मुदाफ़ियत यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता, जिसे इम्यूनिटी कहते हैं, ये जिसमें कम होती है। वो शख्स बार बार एलर्जी, नज़ला, अस्थमा, खांसी, बलगम और छींकों का मरीज़ होता है, चाहे सर्दी हो या गर्मी हो या लू चल रही हो, खूब गर्मी पड़ रही तब भी ये मुतासिर होता है। यहाँ तक कि किचन में छौंका लगा और ये आदमी छींकने लगा। देखिए, एक तो इलाज वही आप कर रहे हैं जो आपने एक गोली खाई, नज़ला सूख गया, फिर 2-4 दिन बाद हो गया। ये ज़िंदगी भर चलेगा जब तक आपको दमा नहीं हो जाता, जब तक आपके लंग्स ख़राब नहीं हो जाते, यही दवा आप लेते रहेंगे। एक इलाज यूनानी है, ये भी आप लेते रहें, जब चाहे लें जब चाहे न लें। लेकिन यूनानी में आपको चाहिए कि 4-5 महीने लगातार इलाज करें, और वही बात कि काउंसलिंग, क्या खाना है क्या नहीं खाना। यूनानी में आपकी इम्यूनिटी को बढ़ा पाते हैं, किसी और मेडिसिन में इसका इलाज नहीं है कि आपके अंदर की फ़ौज को ताकत दे सके। तो ये जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है, उसकी क्षमता को बढ़ाने के लिए, उसकी ताकत को बढ़ाने के लिए सिर्फ यूनानी काम करती है। और आपको करना यह है कि लगातार 4-5 महीने इलाज करना है, और उसको करने के लिए आपको याद रखना है कि 1 महीने में 10-20% फ़ायदा होता है। 20% फ़ायदा हो गया, आप इत्मीनान रखिए, अगले महीने फिर 20% होगा। इस तरह 20% हर महीने होने के साथ 5 महीने में आपका 100% ये मर्ज़ निकल जाता है। फिर आप सर्दी में भी आपको तकलीफ़ नहीं होती, गर्मी में भी तकलीफ़ नहीं होती, और अंदर से आप ठीक हो जाते हैं। यहाँ तक कि इस मर्ज़ में जब हमारे अंदर इम्यूनिटी कम होती है तो कैंसर भी उन्हीं लोगों को होता है, छींकें भी उन्हीं लोगों को आती है, बलगम भी उन्हीं को बनता है, पेट भी उन्हीं का ख़राब होता है, जोड़ों में दर्द, गठिया भी यहीं तक पहुंचता है, और हमारे लंग्स का कैंसर तक इससे हो जाता है। अगर आप मुस्तकिल इलाज चाहते हैं तो लगातार इलाज करें, चाहे 20% फ़ायदा 1 माह में हो, लेकिन आप मुकम्मल इलाज करें, वरना जो आप इलाज कर रहे हैं इससे दूसरी बीमारियां आपकी बढ़ती रहेंगी और आप हमेशा इस बीमारी में मुब्तला रहेंगे। इसके लिए आप माजून आर केयर सुबह निहार मुँह और रात को सोते वक्त गर्म पानी से खाया करें, और खट्टी चीज़ बिल्कुल छोड़ दें कुछ दिन के लिए, खट्टी भी, और वो चीज़ें जो आप लोग बच्चे लोग या खाने की आदत पड़ गई, बाहर के वेफर्स, आलू की चिप्स और ये चीज़ें बिल्कुल छोड़ दें, कोई भी खट्टी चीज़ ना खाएं दौरान इलाज, तो आपको मुकम्मल फ़ायदा मुमकिन है। बहरहाल हरीश है हिमाचल से, उनका रुख कर लेते हैं। आदाब हरीश। सत श्री अकाल जी। जी फरमाए हरीश। हकीम साहब, मैनू पिछले काफ़ी समय तो नज़ला है, लेकिन नज़ला भी इन्ना खतरनाक है जिदा हूँ सर्दियां दी बहुत ज़्यादा हो जाता, गर्मी आएगी तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। और हिमाचल च रहने सब तो बड़ी दिक्कत है कि मौसम बड़ी जल्दी चेंज होता है जी। भाई खा के परेशान हो गए हैं, कई बार अद्धा सिर दर्द होना शुरू हो जाता है, अखा ते भी असर पै रहा है बड़ा। कोई ऐसा इलाज दसो जिहड़ा इस चीज़ तो छुटकारा पाया जाए। ठीक है। हाँ देखिए,
मैं समझ तो गया आपकी बात, लेकिन मैंने पंजाबी नहीं आंदी। ठीक बोला क्या मैंने? मेरे ख्याल से ठीक बोला आपने। ऐसे यार दोस्तों से सुन के बोल दिया, हो सकता है मैंने ठीक बोला हो। अच्छा देखिए, ये प्रोग्राम में कई सवाल इस तरह के आए और मैंने उनके जवाब दिए। अगर आप प्रोग्राम देख रहे थे तो आपने ज़रूर देखा हो, या मैं फिर से जवाब देता हूँ। देखिए, ज़िंदगी भर दवा नहीं खानी है हमें अपने मुस्तकबिल दवा नहीं बनाना, और हमें सेहतमंद ज़िंदगी गुजारनी है। और हिमाचल हो या ऐसा कोई शहर हो जहाँ पर -डिग्री पारा जाता है, और मैंने तो ऐसे ममालिक भी देखे हैं जहाँ पर -25, -45 पारा, और वहाँ भी लोग जीते हैं, क्योंकि वो अपनी सेहत का ख्याल रखते हैं। उनके अंदर इम्यूनिटी इस बला की होती है कि बीमारी उनसे टकराना मुनासिब नहीं समझती। आपके अंदर इम्यूनिटी यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता कम है, उसको बढ़ा लीजिए। यूनानी में इलाज लेकर एक दवा आती है, उसको 4-5 महीने आप खाएं, और जो दवा इलाज आप करना चाहें उसके साथ में कर सकते हैं। अगर आपको निजात चाहिए तो बीमारी से निजात की ज़रूरत है, बीमारी से राहत की ज़रूरत नहीं, बीमारी से निजात की ज़रूरत है। तो माजून आर केयर जी एक ऐसी माजून है कि 1 चम्मच सुबह, छोटा चाय का चम्मच गर्म पानी से, और 1 चम्मच शाम को खा लिया करें। रात को सोते वक्त गर्म पानी खूब इस्तेमाल करें। खट्टी चीज़ें बिल्कुल तर्क कर दें, बिल्कुल ना खाएं बाहर की चीज़ें। अगर आप 3-4 महीने लगातार 5 महीने ये खाते हैं तो आपको इससे निजात मुमकिन है। वरना आप जैसे काम चला रहे हैं, वो गोलियां आपको नुकसान करती जाएंगी, कमज़ोर करती जाएंगी और जल्दी से बूढ़ा कर देंगी। ये शबाब आवर दवा है, आपकी अंदर की ताकत, अंदर की कमज़ोरी दूर करके आपकी इम्यूनिटी बढ़ाकर आपको सेहतमंद मर्द बनाकर आपको आसानियाँ पैदा करती है। चलिए हकीम साहब, आर माजून केयर के बारे में आपने बता दिया, जो सर्दी ज़ुकाम इनको सबको ठीक करती है, जड़ से जो आपका मर्ज़ है उसे किल करती है। हमारे साथ हमारे नाज़रीन को तमाम यहाँ पर बातें बताई, किस तरह से इनसे निपटा जा सकता है। आपने अपनी कीमती राय देकर नाज़रीन को समझाया। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्रिया। सर्दी ज़ुकाम बीमारियां ऐसी हैं जिनको लोग हल्के में ले लेते हैं, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है। तवज्जो देनी है, ख़ुद का ख्याल रखना है, अपनों का ख्याल रखना है, वरना ये बीमारियां बहुत बड़ा जो रूप होती है, जो वजूहात होती हैं, वो ऐसे निकल कर सामने आती हैं कि आपको अंदर से वो ख़त्म कर देती हैं। तो उनसे बचें, क्योंकि बहुत सारे लोग आपसे जुड़े हुए हैं। बहरहाल आज हमारे इस ख़ास प्रोग्राम में इतना ही। दीजिए इजाज़त, आदाब।